In Madhya Pradesh, a concerning situation is unfolding in Bhopal, where firecrackers traders are brazenly flouting regulation by selling their product without the necessary permits or invoices. This illicit trade has evolved into a multi-million-dollar business, disregarding both government and court orders. Despite previous crackdowns, traders continue to operate with impunity, as highlighted by the president of the local Firecracker Association, R.K. Patake Wale, who has dismissed regulatory concerns, promising to address them in court. In response, SDM Aditya Jain has vowed to take strict action against these violators, ensuring accountability even after the Diwali festivities. सर, फटाका को लेके जो आदेश हैं वर्तमान में, तो कुछ दुकान वाले हैं, जैसे आरके वाला है, सोनी फटाका है, ऐसे कई दुकानें लाइन से जो नियमों को ताक में रखकर कार्य कर रहे हैं, तो उन पर सर क्या कार्रवाई की जाए? उन पर जो भी दिशा निर्देश हैं उनसे पालन करने के लिए उनको कहा गया है। कलेक्ट्रेट से हर सब डिवीज़न में एक टीम भी टीम बनी है, जिसमें पुलिस के अधिकारी, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अधिकारी, रेवेन्यू के अधिकारी हैं, तो सतत उसमें निगरानी कर रहे हैं कि कोई भी सुरक्षा की दृष्टि से दुर्घटना ना हो और जो गाइडलाइन है उसके अनुसार दिख सके। क्योंकि जिन जिन फटाकों पे शासन ने और एनजीटी ने बैन लगाया हुआ, वो धड़ल्ले से बेच रहे हैं। उसमें भी हम कार्रवाई कर रहे हैं और पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के लोगों को हम गए भी थे साथ में, तो हमने उसके सैंपल्स भी लिए हैं। अगर अमानक पाए जाते हैं तो हम कार्रवाई करेंगे। वैसे सर, अगर अनामक पाए गए और इस तरह से, तो इसमें सर कार्रवाई का क्या प्रावधान है? जो भी साक्ष्य अधिनियम वगैरह और आयुध अधिनियम में जो भी प्रावधान है उसके अनुसार कार्रवाई करेंगे।